हेलो एवरीवन, हाँ वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग में आप लोगों का दिल से स्वागत है दोस्तों। तो मैं बेबी मिश्रा, माय यूट्यूब चैनल बेबी 000 में आप लोगों का ढेर सारा प्यार की ज़रूरत है दोस्तों, और जो कि अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखे दोस्तों। और अभी मैं फ़िलहाल अपने कमरे में बैठी हूँ, रजाई के अंदर देख सकते हैं दोस्तों। और थोड़ी बहुत ठंड भी लग रही है तो मैं अपना पतला सा स्टॉल डाल रखी हूँ, देख सकते हैं दोस्तों। और मैं काफ़ी देर से अपने कमरे में बैठी हूँ रजाई के अंदर, बहुत देर, क्योंकि बच्चे थे नहीं दोस्तों और स्कूल गए हुए थे। तो क्या करते फिर, जैसे काम वगैरह किए थे, शॉर्ट वीडियो बनाए थे और फिर जाके रूम में आके बैठ गए थे। तो यहीं बैठे हुए थे, काम वगैरह था थोड़ी बहुत, बाकी कर लिए थे काम, थोड़ी बहुत बचा हुआ था जो कि अब देख लेते हैं क्या करना है क्या नहीं। और मैं ब्लॉग स्टार्ट की थी तब मेरा लड़का बड़ा वाला आ चुका है, अब जस्ट अभी आया है, 1 मिनट हुआ है उसको आए हुए। तो स्कूल से आ गया है वो, तो उसको अब खाना वाना शायद खाएगा। और मैं कमरे में बैठी हूँ, और जो कि मैं अपने गेट को बंद करके बैठी हुई थी बहुत देर से, इसलिए क्योंकि पड़ोस में गाना वगैरह चल रहा था बहुत ज़्यादा। तो मैं बहुत देर से वेट कर रही थी वीडियो बनाने की, क्योंकि अगर गाने फिर इसमें आ जाते हैं तो कॉपीराइट आने का डर रहता है ब्लॉग में या किसी में। तो इस वजह से वेट कर रहे थे ब्लॉग के लिए, तो हमने दरवाजे को बंद कर दिए थे दोस्तों। तो देख सकते हैं अभी रूम में ही है, चलिए उस दरवाजे को एक बार हम खोल देते हैं। तो आइए दोस्तों, देख सकते हैं हम दरवाजा को बंद कर दिए थे, ये देखिए खोल दिए अब, क्योंकि बाहर के जो है ना आवाज़ें आ रही थी बहुत ज़्यादा। और मेरा लड़का आ गया है, वो है बाहर, अब कपड़ा उपड़ा शायद चेंज वेंज करेगा और देखते हैं अब। और दोस्तों आप लोगों को पता है, कपड़े उपड़े खोल के ऐसे फेंका गया है, देख सकते हैं आप, देखिए कहाँ पे इतनी तेज पैंट को खोल के फेंका जाएगा स्कूल के, देखिए दोस्तों आप लोग एकदम से। और मम्मी इसको उठा के रखेंगे, देखिए शर्ट और पैंट, ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे रखा हुआ है। और इधर हमारे नवाब साहब जी हैं, सो अलमारी को भी देख सकते हैं, दुपट्टा खोल रखे हैं अलमारी को, देखिए देख रहे हैं। इसको करते हैं बंद, जल्दी जल्दी में अपना कपड़ा निकाल के ले गए हैं बाबू साहब, और उसको पहन लिए और अलमारी को खुला छोड़ दिए हैं। और आज पता नहीं क्या हुआ है दोस्तों, आज फ्रिज में आवाज़ें आ रही है बहुत ज़्यादा, पता नहीं क्यों, रात को भी तेज आ रही थी और अभी भी फ्रिज में आवाज़ें आ रही है बहुत ज़्यादा। इधर कई दिनों से आवाज़ आ रही है अजीब सी, मशीन के जैसे गुंजने की आवाज़ आती हो, बिल्कुल भी ऐसे। तो शायद मैं जो है न दीवार में टच करके इसको रखती हूँ ना, तो इसकी वजह से हो रहा है शायद, क्योंकि मेरे हस्बैंड जी बता रहे थे तुम ज़्यादा ही दीवार में इसको रख रखी हो, इस वजह से इतना आवाज़ें आ रही है इस फ्रिज में। तो बहुत ज़्यादा ही मशीन जैसे कि हिल रहा हो, डोल रहा हो, तो काफ़ी ज़्यादा देख सकते हैं, इतना बिल्कुल टच है ना दीवार में, देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ही गैप है, बिल्कुल इतना सा गैप है, और इसलिए शायद तो इस वजह से आवाज़ें आ रही है फ्रिज में। बाकी मैं इसको थोड़ा सा सोच रहे हैं हम, तो इसको जो है ना थोड़ा सा आगे कर देंगे, थोड़ा सा देखते हैं आगे करके, अगर आगे कर दिए तो हो सकता है कहीं आवाज़ ठीक हो जाए। लेकिन आगे करने में भी डर है, क्योंकि इधर बिस्तर लगा रखे हैं रूम में और इधर अलमारी है, और ये जैसे गेट है, देखिए अब गेट से आते हैं, कभी कभी ऐसे आते हैं तो ये सामने ही पड़ता है। तो कभी कभी जो है ना दोस्तों, इसमें जो है ना तेज की लग जाते हैं बच्चे, या मैं भी टच कर जाती हूँ या इसके पापा से, तो ये पूरा फ्रिज ही हिल जाता है। तो मैं सोच रही हूँ क्या पता आगे करने से थोड़ा सा हो सकता है कहीं, मतलब ये कहीं गिर न जाए, उलट पलट न जाए, मतलब कभी कभी इतनी तेज धक्के लग जाते हैं इसमें, ऊपर के जो सामान है ना सारे गिरने पड़ने लग जाते हैं, देख सकते हैं उलटने पुलटने लग जाते हैं। तो ज़्यादा भी करना ठीक नहीं है, क्योंकि देखिए इधर अलमारी है, अलमारी के सेफ में नहीं है ये अलमारी यहाँ तक है, अगर है तो फ्रिज अगर उससे बहुत ज़्यादा आगे है, और आगे करेंगे इसको तो ज़्यादा ही आगे आएगा। लेकिन पता नहीं क्यों फ्रिज में आवाज़ें आ रही है, कुछ कहना मुश्किल है, मतलब बहुत तेज आवाज़ आती है। रात को जब हम सोते हैं दोस्तों तो काफ़ी तेज आवाज़ आती है, उठ के हमें बंद करना पड़ता है, इसको दिखवाना पड़ेगा या फिर क्या है कैसा है, पर दिखवाना नहीं पड़ेगा ये, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है फ्रिज में, देख सकते हैं फ्रिज बढ़िया है, कुछ भी नहीं हो रखा है। बाकी यही कारण है, एक ही कारण हो सकता है दोस्तों, सिर्फ वही जो कि मैं दीवार के अंदर ज़्यादा ही टच कर रखी हूँ, तो इसकी वजह से हो रहा है। हाँ, बंद करने के बाद जब चालू करते हैं ना तो ज़्यादातर ऐसे होता है, तो शायद हो सकता है मशीन ठंडा हो या गर्म होने के लिए ऐसा हो रहा हो, मुझे नहीं पता, जो भी होगा कह नहीं सकते। और इधर देखिए हमारा सामान थोड़ी बहुत पड़े हुए, ज़्यादा नहीं है, साग सब्जी पड़े हैं, देख सकते हैं
बाकी टमाटर, मिर्ची, बैंगन, हल्दी जो भी है, गोभी वोभी सारे पड़े हुए हैं, पत्ता गोभी, गोल बैंगन लंबे वाले, हरे धनिया, गाजर, सारे कुछ पड़े हुए हैं। इधर देखिए मिठाई का डब्बा, ये देख सकते हैं मिठाई भी इसमें रखा हुआ है, तो इसमें लड्डू है। और देखिए और किस लिए कैसे आवाज़ आ रहा है हमने जानते हैं दोस्तों, जो भी है। बाकी इसको हम देखेंगे थोड़ा सा कल सफाई वफाई करके, और देखते हैं जो भी है। और चलिए फिर किचन में एक बार हम अपने लड़के को जो है ना दोस्तों खाना दे देते हैं, और वो खा लेगा। और इधर देख सकते हैं सामान जैसे कि फैला है अभी, देखिए। तो इसको ना दे देते हैं दोस्तों। एक बार पहले खाना हम दाल को थोड़ा सा गर्म कर देते हैं, क्योंकि अभी आया है स्कूल से तो थोड़ा सा ठंडा है, दाल चावल भी ठंडा है, तो इस वजह से। और कुछ सामान है यहाँ पे पड़ा हुआ देख सकते हैं, जो कि पहले हम इसको अंदर रख के आते हैं। तो रख दिए दोस्तों। अब ना एक बार इसको और भी सामान छोटे बड़े चीज़ बहुत ज़्यादा हो जाते हैं दोस्तों, और ख़ासकर बच्चे के घर में तो मतलब कह नहीं सकते, बहुत सामान हो जाती है। तो चलिए इधर जो सामान लाना था हमने पे उधर फ्रिज के ऊपर रख दिए हैं। अब एक बार अब जो है ना गैस को जलाते हैं, और गैस को जला के फटाफट से इधर देखिए काम करते हैं। इससे पानी भी इसी पे अटका हुआ देख सकते हैं, इसी पकड़ हुए थे तो इसी पे अटका हुआ है पानी। ठीक है, हमारा कपड़ा भी गिर गया है, और हमारा स्लीप तो इतना ज़्यादा ऊंचा है दोस्तों, हम जो है ना बहुत ज़्यादा चूम नहीं पाते, काफ़ी ज़्यादा ऊंचा हाइट कर रखे हैं, बिल्कुल यहाँ तक है बिल्कुल। तो हम इसको ज़्यादा ऊंचाई है दोस्तों, और इसलिए जी बर्तन स्टैंड भी लगाए थे हमने। तो इस पर मैं बर्तन नहीं रखती हूँ, देख सकते हैं आप, इस पर बर्तन नहीं रखती हूँ, खाली रहता है। ये 2-4 ही बर्तन रखे हुए जो कि मैं यूज़ नहीं करती हूँ उसको। तो ये इतना ज़्यादा ऊँचा है दोस्तों कि हम इसको छू ही नहीं पाते, ये सिर्फ ये छूते हैं बस, ऊपर का नहीं छूते हैं। इसकी किचन की हाइटें बहुत ज़्यादा उठा रखी है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा। मतलब कि देख सकते हैं हम खड़ा हो रहे हैं तो ये किचन की हाइट इतना आ रहा है, देखिए इतना ज़्यादा। और कम से कम किचन की हाइट यहाँ होनी चाहिए, बिल्कुल यहाँ पे होनी चाहिए, जो कि यहाँ है। तो ये पहले से ही है ऐसा। और बाकी जो है ना हम टाइल्स वगैरह पत्थर वत्थर लगवाए भी थे, तो कुछ नीचे का जब हमारा काम चलेगा ना, नीचे जो पत्थर वत्थर लगाए टाइल्स वैल्स, तो नीचे का जो भराव कर देंगे ना, तो भराव करने के बाद जो है हम इसके बराबर में ले आएंगे दोस्तों। ये जो है इसके बराबर में ले आएंगे ना, तो ये लेवल में चला जाएगा इतना सा, तो ये जो है ना तब जाके हमारा किचन सेफ में आ जाएगा दोस्तों। तो फिर जाके हमें काम करने में अच्छा रहेगा या खाना बनाने में, क्योंकि ज़्यादा काफ़ी ऊंचा है। तो हम जैसे बनाते हैं ना, जैसे कुकर में छौंक लगाते हैं कुकर वगैरह को, तो दिखता नहीं है, तो उसको पैर उठा के देखना पड़ता है, फिर झुक के। और रोटी वगैरह बना लेते हैं, लेकिन शुरू में बहुत प्रॉब्लम हुआ था हमें रोटी भी बनाने में, लेकिन अब जो है ना आदत पड़ गई है दोस्तों, तो अब हमें कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो ये देखिए दोस्तों, ये माचिस तिल्ली भी गिर गए, सॉरी दोस्तों। और इसको जला देते हैं। अभी फिलहाल तो हम माचिस से ही जला रहे हैं दोस्तों, आपको पता है। लाइटर लाते हैं, लाइटर को क्या हो जाता है पता नहीं, 2-2 दिन में खराब हो जाते हैं लाइटर। तो ये देखिए दाल चढ़ा दिए हैं, गर्म हो जाएगा तो दे देंगे, क्योंकि शाम को लगभग 4 बज रहा है दोस्तों, और 4 बज गया है। तो इतना लेट जो है ना बच्चों को खाना नहीं देंगे, क्योंकि ठंडी बिल्कुल चावल ठंडे हो चुके हैं। और कम से कम दाल गर्म कर देंगे दोस्तों तो अच्छा लगेगा खाने में, तो इसलिए। फिर तो शाम को बनेगा, अभी फिलहाल दे देते हैं, क्योंकि बच्चे ट्यूशन भी जाएंगे दोस्तों, तो इसीलिए। चावल निकाल दिए, इधर दाल को गरम कर रहे हैं। और आप लोग देख सकते हैं हमारा इतने बड़े पतीला में चावल बनता है दोस्तों। खुला चावल खाते हैं हम लोग, कुकर में नहीं बनाते हैं, कुकर में हम चावल नहीं बनाते हैं। कुकर का चावल ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, उतना वेस्ट, मतलब अच्छा तो लगता है, लेकिन इसमें जो खुला चावल बनता है तो ज़्यादा वेस्ट लगता है खाने में। तो इसलिए जो है ना हम ज़्यादातर दिन में तो हम बनाते हैं पतीले में, और बाकी रात को जो बनता है तो रात का थोड़ा चावल बनता है, दिन में थोड़ा ज़्यादा बनता है। तो जैसे कभी कभी रात को बनता है ना, तो रात को हम कुकर में बना लेते हैं, और दिन में पतीला बनाते हैं। देखिए दाल हमारा हो गया है गरम, और उसको दे देते हैं।
बच्चे हैं, भूख लग जाते हैं दोस्तों, और लंच वगैरह लेके नहीं जाते हमारे दोनों बच्चे में से कोई भी, उनकी आदत नहीं है। और बच्चे के पापा भी कभी लंच लेके नहीं जाते हैं, कभी भी नहीं, ना बच्चे और ना बच्चे के पापा। बच्चे जब छोटे छोटे थे ना तब जाके मैं लंच देती थी, उस टाइम नहीं बोलते थे कुछ, लेकिन थोड़ा सा जब बड़े हो गए तो बोलते लंच लेके नहीं जाऊंगा मम्मी। तो हो गया दोस्तों, आप लोग कंटिन्यू रहे हमारे वीडियो के साथ। तो ये देखिए दोस्तों, दाल हो गया है गरम, तो इसी में हम जो है ना दाल डाल दिए हैं दोस्तों, कटोरा में नहीं दिए हैं, इसी में दे देते हैं। गर्म हो गया ज़्यादा, गर्म हो गया बहुत ज़्यादा, ये दे दिए हैं। थोड़ा सा जो है आलू का हम भरता टाइप का होता है, चोखा बोलते हैं हमारे यहाँ, तो हम बनाए थे उसको दोस्तों। तो आप लोग साथ में रहे हमारे कंटिन्यू। तो चलिए दोस्तों, दे दिए हैं बच्चों के खाने के लिए, लड़का को, और वो खा रहा है। और सॉरी, मुझे कुछ बातें याद आ गई थी तो हंसी आ रही है मुझे इसके लिए। और देखिए अभी दोपहर में 4 बज रहा है। इस टाइम एक माँ होती है जो कि कभी भी कुछ भी काम कर सकती है और बच्चों के लिए। तो देखिए अभी जब आया है तो फटाफट से दे दिए हैं खाना, दाल वगैरह गर्म कर। माँ तो इतना ध्यान रखती है जो बच्चे को ठंडा न लग जाए दोस्तों, तो इसलिए हम दाल को गर्म कर दिए हैं। और चोखा दे दो। दिए नहीं क्या? दाल चावल दे दिए यार उसको, और सब्जी दिए ही नहीं दोस्तों उसको खाने के लिए। थोड़ा सा दे दूं क्योंकि भाई भी खाएगा। थोड़ा सा है दोस्तों, थोड़ा सा दे देते हैं, थोड़ा सा हम छोटे लड़का को दे देंगे। और ले बाबू खा लो, अब दे दिए है अपना, वो खा लेगा दोस्तों। और हम जा रहे हैं अपना कपड़े उपड़े छत पे उतारना है, मुझे बहुत सारा काम है। और वो बच्चे अब आ गए हैं तो पढ़ाई वढ़ाई करेंगे, शायद थोड़ी देर देखेंगे अपना, थोड़ी देर पढ़ाई वढ़ाई करेंगे वो। और मुझे छोटा सा ही वीडियो भी बनाना था, तो देख सकते हैं बच्चे मतलब आ गए और कितना सारा काम हो जाता है। और फ्रिज का तो अता पता नहीं है, देखते हैं अगर ठीक हो गया तो ठीक है, ना तो हम दिखवा लेंगे उसको। बाकी दिखवाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, कुछ नहीं हो रखा है, वो ज़्यादा दीवार के अंदर टच कर रखे तो इसकी वजह से हो रहा है। और ये देखिए मैंने कपड़े सुखाए थे अपने, तो हम इसको उतारते हैं। और छत पे तो हम नहीं जाएंगे अभी वीडियो को बनाने, इसलिए ये मेरी साड़ी है जो कि मैं कल इस पे मैंने वीडियो बनाई थी, आप लोग देखे होंगे, मैंने शॉर्ट वीडियो लॉन्ग वीडियो इसी पे बनाई थी दोस्तों। और इसको चलिए फिर हम इस कमरे में रख देते हैं, इसको देख सकते हैं यहाँ पे स्टूल पे रख दिए हैं। और शायद कल की भी साड़ी यहीं पे रख रखी हूँ मैं, जो कि मुझे उसको फोल्ड करना है। और आराम से हम इसको जब आएंगे बैठेंगे ना, जब कुछ काम नहीं होगा तो उस टाइम हम इसको फोल्ड करके और अलमारी में इसको लगा देंगे दोस्तों। और इधर जो है ना बच्चे आए थे पहन के ना, तो पसीने से भीग जाते हैं कपड़े, तो इसको जो है ना बाहर रख देते हैं, थोड़ा रस्सी पे हवा लग जाएंगे, तो मैं ग्रिल पे ही रख देती हूँ इसको। ये देख सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों के फ्रिज में से अगर आवाज़ें आती होंगी तो प्लीज़ बताइएगा क्या, क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा पता नहीं है। और इसमें बहुत तेज़ आवाज़ आती रहती है एकदम से, जैसे कि कुछ बज रहा हो, घरघराहट सी आवाज़ आती है पीछे मशीन की तरफ से, मुझे नहीं पता। तो मैं ये भी कोशिश करके नहीं देखी हूँ जो कि उसको अगर दीवार से थोड़ा सा अगर आगे कर दूँ, वो भी मैंने की नहीं हूँ। अगर करके देखती तो हो सकता है ठीक हो जाए कहीं, तो मैंने वो भी नहीं करी हूँ दोस्तों। अब आगे जो भी है देखते हैं थोड़ा सा, क्योंकि रात को भी नींद खुल जाते हैं, इसको जो आवाज़ आती है ना बहुत तेज़ की, तो रात को भी नींद खुल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर जा रहे हैं ऊपर, बहुत सारे कपड़ा है, शाम हो गया है, लाना है, फिर वो सूखेंगे नहीं। आज हम 4-5 जैकेट धोए थे, बहुत सारा। और जो भी बातें होती है, छोटी से बड़ी चीज़ें होती है, मैं सब कुछ आप लोग तक शेयर करती हूँ। फटाफट से मैं वीडियो लेके आप लोग तक आ जाती हूँ, कभी भी कुछ भी शुरू करती हूँ और आप लोग तक आती हूँ। और जो कि आप लोग अपना सपोर्ट और अपना प्यार देते हैं, उसके लिए तो जितना भी आप लोगों को थैंक यू बोले वो भी कम है दोस्तों। तो यही सब बातें थी, यही छोटी सी ब्लॉग थी। और देखिए आप लोगों ने, वैसे ही ब्लॉग तो बहुत मज़ेदार ही बनाती हूँ और अच्छा ही लगता है, और आप लोगों को दिल से थैंक यू सो मच। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अगर हमारी वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना है, शेयर करना आप लोग, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना आप लोग। तो बाय बाय दोस्तों।